अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं, मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2020 मॉडल 125 जो कहते हैं ब्लैक टंकी टापों में है, ब्लैक कलर में है। बहुत ही आला 125 है। कुछ किलोमीटर चला हुआ है। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम आने वाली वीडियो मेरी आप सब नहीं होता तक आ सके। जिस भाई को ये वीडियो मेरी अच्छी लगे वो मुझे कमेंट्स में मैसेज कर सकता है। ये देखें, ये 125 है 2020 मॉडल। ये देखें, इसकी साइड चेक करें, बिल्कुल कहने के नीट एंड क्लीन है, बिल्कुल 125 हो गया। ये देखें, टायर भी बिल्कुल न्यू है। और ये पीछे से ये देखें, सीट शॉपर्स भी लगे हैं और टैंकी टापे चेक करें, स्क्रैच लेस हैं, बिल्कुल ओके। और ये फ्रंट साइड पे देखें, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। 2020 मॉडल 125 का टोटल ही जेन्युइन है। जिस भाई को ये चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है और शौक का भी पूछ सकता है और कमेंट्स वगैरह में नंबर भी ले सकता है। ये देखें, बिल्कुल नीट एंड क्लीन इसके टैंकी टापे हैं। ये देखें, इंजन भी बिल्कुल ओके है इसका। ये मोगलपुरा मार्केट में है भाई के पास। जिस भाई को भी ये चाहिए मुझसे रब्ता कर सकता है। टोटल ही जेन्युइन है और कैलेंडर टैंकी टापे बिल्कुल स्क्रैचलेस है, कोई स्क्रैच नहीं है। ये देखें, सिलेंसर की पतरी वगैरह और सब कुछ ओके है, टायर वगैरह। और कैलेंडर टोटल ही जेन्युइन है। जो भाई 21 मॉडल लेना चाह रहा हो वो 20 मॉडल ले सकता है। टोटल जेन्युइन 125 है। ये इसका मांग रहे हैं 1,10,000 रुपये।